ये गौरव है, 1 साल का हो गया है। आज इसकी मम्मी तीसरी बार अपने पास आई है। क्या दिक्कत लग रही है आपको, क्यों आए हो आप? इसके सर गले में थोड़ी सी आवाज़ आ रही है, नाक से और गले से। और क्या लग रहा है आपको, जैसे कड़कड़ की आवाज आ रही है गले से? और सांस में से तकलीफ लग रही है, मेरे से सांस नहीं आ रहा है। आपको लग रहा है कि इसको निमोनिया हो गया हाँ, है? निमोनिया। इसे निमोनिया की वजह से ये दिखाने आए, लेकिन इसको देख के नहीं लगता है। निमोनिया के अलग ही साइन होते हैं। ये बच्चे की जो आवाज आती है, एक बार ये खांसी करता है, उसके बाद वो क्लियर हो जाती है। तो इसका मतलब है बच्चे की जैसे लार ज्यादा बन रही है, वो भी गले में रहती है, और जब नाक में सीक्रेशन ज्यादा होते हैं वो भी गले में इकट्ठे हो जाते हैं। तो वो बच्चे के अच्छे से वो बच्चा अंदर नहीं ले पाता पेट में, तो उसकी वजह से वो गले में रहता है, और जब सांस लेता है तो उसकी आवाजें आती रहती है। तो ये निमोनिया नहीं है, ये सिंपल जो खांसी है, जो सीक्रेशन इकट्ठा होने की वजह से आती है बच्चों को। तो अगर निमोनिया होगा तो बच्चे के छाती में खड्डे पड़ेंगे, ऐसे नाक भी फूलेंगे, सांस लेने में दिक्कत होगी, और ऐसे खेलेगा नहीं, वो नहीं, बुखार भी आएगा बच्चे को। तो ये सिंपल सीक्रेशन बढ़ने की वजह से है, तो इसमें घबराना नहीं चाहिए। बस एक बार आप दिखा लिए तो एक बार कंसल्ट हो गया कि हाँ बच्चे को ठीक है, तो निमोनिया की वजह से डरे नहीं।